نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الكريم میرے مالک کا ہم پہ بہت کرم ہے کہ آج ہائی لینڈ میں ہمارے موسیم ہمیشہ انہوں نے بہت خلوص و محبت سے ہمیں یہاں بلایا اور آج بھی ہم اللہ کے رسول صحابہ کرام تعبین تبع تعبین سید شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سلطان الاولیاء خواجہ غریب نواز اعلی حضرت عظیم البرکت اور ہندوستان پاکستان اور پوری دنیا کے اور خاص کر کے آپ لوگ تو آپ کے آبا اجداد تو ہندوستان کی سرزمین سے جتنے بھی ہمارے مشائخ ہیں جتنے بھی سلاسل ہیں جو بھی بزرگان دین ہیں کہ ان لوگوں کا کرم تھا آپ پہ کہ آج آپ مسلمان ہیں اور یہاں آپ کو صرف محبت ہی محبت ملے گی تعلیم جو کچھ علامہ مشتق نے آپ کو دی وہ یہی تو دی کہ بزرگان دین اولیاء کرام سے محبت کرو اور تعظیم کرو گفتگو میری لمبی ہو سکتی ہے لیکن میں نے ذکر کرانا ہے پروگرام کو ختم کرنا ہے ماشاء اللہ آپ نے تفصیل گفتگو سماعت فرمائی اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے ہم سنتے بہت خوش ہیں بس سنائی تک رہ جاتا ہے اور واللہ جو خوش اس نوجوان الحمدللہ عالمین نے انہوں نے جو کچھ گفتگو کی ہے یہاں سے نکلنے کے بعد اس کا 5% بھی کسی کو یاد رہ گیا میں بہت انعام دیتا ہوں واللہ میں حقیقت بات کر رہا ہوں وجہ کیا ہے سنتے بہت کچھ ہیں سمجھتے بہت کچھ ہیں عمل نہیں اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے علامہ خوشتم کے حوالے سے میں کیا بتاؤں علامہ خوشتم نے جو کچھ کہا وہ کر کے دکھایا وہ کسی بزرگ کی بارگاہ میں بے ادب نہیں تھی اپنے بزرگوں کو جس سلسلے سے الحمدللہ اپنے سر کا تاج سمجھتے ہیں لیکن جو دوسرے بزرگ تھے دوسرے سلاسل تھے اور الحمدللہ جو آج بھی ہیں جو خانقاہیں ہیں وہ ہم سے ہٹ کے نہیں یاد رکھنا وہ کوئی علیحدہ خانقاہیں نہیں ہیں آج یہ ہماری ذمہ داری بن چکی ہے کہ جتنے بھی سلاسل جتنے بھی بزرگ جتنے بھی پیران کرام سے آپ کی وابستگی ہو چکی ہے ان لوگوں کا دامن مضبوطی سے تھام اس لیے کسی سب کے سب واللہ ہی آج کی سیاست کو چھوڑ دیجیے بزرگوں کو دیکھیے آپ یہ اصل میں عاشق رضا ہے اور رضا نے آپ کو کیا دیا ہے ہندوستان کی پاکستان کی میں کہتا ہوں پوری دنیا کی جو خانقاہیں ہیں وہ امام اہل سنت کی وجہ ہی سے تو محفوظ ہیں نہیں تو جو حالات آج کے جا رہے ہیں وہ آپ کے سامنے مجھے زیادہ کچھ بولنے کی ضرورت نہیں ہے اجمیر مقدس جا کے دیکھ لیے وہ سلطان الاولیاء ہیں ان کا مقام بہت بڑا بہت بلند ہے ہمارا یہ چھوٹا سا ملک اور یہ بات بہت بڑی بات ہے لیکن وہاں آپ کے سامنے کیا معاملہ تھا راوزی قابض ہوتے جا رہے پاکستان کی سرزمین میں چلے جائیے سارے مزارات میں کیا ہو رہا ہے صحیح تعلیم سے ہٹتے جا رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے
कि हमें मजारात में नहीं जाना, हम तो दिल वाले हैं, इश्क करना जानते हैं। बुजुर्गों ने दिल वाले कराम की मार्गा में जरूर जाइए, जाना चाहिए, इसलिए कि वो जगहें मकबूलियत की जगहें, वो जगहें अल्लाह के नेक बंदे आराम फरमा रहे हैं। वली अल्लाह, द फ्रेंड्स ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला, वहां आराम फरमा रहे हैं। वहां जाके मांगिए मेरे मालिक से, मांगिए तुफैल बुजुर्ग के बाद देता वाकई अल्लाह। हमारा अकीदा यही है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं देता, लेकिन अल्लाह दिलवाता है, दिलवाता है। कौन चीज देख लीजिए यार, कौन, ये कोई तकरीरों की बात नहीं है। अभी मुझे पानी पीना था, सूफी साहब ने मुझे पिलाया, गिलास में मुझे पानी दिया, सूफी साहब ने दिया। तो अगर मैं कह दूं कि सूफी साहब ने मुझे पानी दिया, कि ये शिर्क हो गया? इस यकीन के साथ तो पानी तो अल्लाह वहदहू ला शरीक ने हमें दिया, देने वाला तो हकीकत में अल्लाह है, लेकिन जिसके जरिए दिया वो एक इंसान है। अगर आम चीजें आपको इस तरह समझ में आती हैं, तो फिर अल्लाह और उसके रसूल के जो मामलात हैं, उसको क्यों नहीं समझ में आते? इसका मतलब ये है कि आप सुम्म बुक्म हो गए, यू हैव बिकम डेफ एंड डम एंड ब्लाइंड, समझने की बातें। और ये मैं कोई बहुत बड़ी इल्मी गुफ्तगू नहीं करता, मैं इल्मी गुफ्तगू करता भी नहीं, इसलिए कि हमारी आवाम ये समझ भी नहीं पाती। वेरी प्रैक्टिकल हमेशा मेरी गुफ्तगू रहती है, वेरी प्रैक्टिकल बेसिक, हर चीज में हम मोहताज होते हैं, हर चीज में। आप बीमार पड़ जाए मस्जिद में जाकर अल्लाह से मांगिए कि मेरी बुखार सख्त है, तबीयत खराब है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, इसमें कोई शक अल्लाह ही वहदहू ला शरीक है, वही इंशाअल्लाह शिफा कामिल अता फरमाएगा। लेकिन अक्ल ये कहती है कि हाँ, किसी डॉक्टर के पास जाओ, किसी हकीम के पास जाओ। क्यों क्यों क्यों? इसलिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको ये तालीम दी, उनके हाथ से शिफा मिलेगी, डॉक्टर के पास जाएंगे दवाई मिलेगी, अगर ज्यादा बीमारी है तो हॉस्पिटल जाए, ऑपरेशन होगा, लेकिन शिफा देने वाला कौन है? मेरा मालिक है, जो राजी पे कायम है। लेकिन जो डॉक्टर है वो जरूरी नहीं कि वो मुसलमान है, ये जरूरी नहीं कि दुनियावी मामलात में सारी बातें समझ में आती हैं, दीनी मामलात में आपको ये बात समझ नहीं आती है। ये मैं आपको समझाने की कोशिश नहीं कर रहा, इसलिए कि आप तो समझे हुए हैं, इसलिए तो नहीं, लेकिन अपने मेहमानों को महफूज कीजिए, ये आगे मुंतकिल कीजिए, ट्रांसफर कीजिए। आज अल्लामा मुश्ताक रहमतुल्लाह तआला ने कबूल सुनाया जा रहा है, आप मजार पे जाइए, बिल्कुल हाजिर होइए, वहां आइए, तिलावत कुरान पाक कीजिए, बैठिए, अल्लाह अल्लाह कीजिए। इसलिए कि बुजुर्गान दीन हमेशा आपको मस्जिद का रास्ता दिखाएंगे और कहीं और का रास्ता नहीं दिखाएंगे, आपको कुरान पढ़ना और पढ़ाना सिखाएंगे, और सिद्ध दिल से अल्लाह वहदहू ला शरीक से मांगिए, इस्तग़फ़ार कीजिए। लेकिन हम तो वसीले वाले हैं, वसीले के बगैर दुनिया में कुछ भी नहीं, दुनियावी मामलात में भी वसीला है और आखिरत के मामलात में भी वसीला ही है। अगर ये आपको बात समझ में आ गई तो बुजुर्गान दीन की बारगाह में जरूर जाइए, वहां बैठिए, और बैठने के बाद इस्तिगासा कीजिए, गिड़गिड़ाइए, इस्तग़फ़ार पढ़िए, वहदहु ला शरीक देगा, देगा भी देगा, लेकिन मांगने का भी सलीका होना चाहिए। हमारा ईमान तो यही है कि देने वाला वाकई में अल्लाह है, लेकिन दिलाते नबी हैं। अगर ये अकीदा है तो अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुनिया भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से महफूज है, और आखिरत वली कामिल के तोहफे हैं, बुजुर्गान दीन के तोहफे हैं, गौस ख्वाजा के तोहफे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और हम सबसे बड़े, हमारे सबसे बड़े इमाम
इमामों के इमाम सैयदी सरकार आला हजरत के करम से जिसको हम कहते हैं वो है अल्लाह अकबर, जिसको अल्लाह सुभान व तआला ने वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन बना के भेजा, सरकार दो आलम है, उनसे बढ़ते तो कोई इमाम है ही नहीं। वो सबसे बड़ी शख्सियत अगर कायनात में कोई है वो नबी की जात है, उनसे बढ़ के कोई नहीं है, उन्हीं का कलम है, उन्हीं के मामलात हैं सारे के सारे। तो हमारे सामने अल्लाह अकबर सैयद शेख अब्दुल कादिर जिलानी जैसी शख्सियात नजर आती हैं, सुल्तान औलिया नजर आते हैं, आला हजरत नजर आते हैं, मखदूम नानी रहमतुल्लाह तआला नजर आते हैं, ये सब उन्हीं की देन है। ये सितारे चमक वहीं से पाते हैं। हमें चाहिए कि अब प्यार मोहब्बत से मिलजुल के सुन्नियत को बचाइए, अपने अकाइद को महफूज कीजिए। यही मेरा पैगाम है, यही पैगाम रज़ा है, और अल्हम्दुलिल्लाह यही पैगाम अल्लामा खुशरो रहमतुल्लाह तआला ने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह यही है। पढ़िए बिस्मिल्लाह।